अली एक खूबसूरत दिन जंगल में खेल रहा था कि अचानक इसने एक फंसे हुए तोते की आवाज़ सुनी। अली आवाज़ की तरफ गया तो देखा कि एक तोता जाल में फंसा हुआ है। अली ने इस तोते की मदद की और इसे जाल से आज़ाद करवाया। तो तोता बहुत ही खुश हुआ। देर में अली के दूसरे दोस्त भी वहाँ पर पहुँच गए। वो सब अली और मैथ्यू को देखकर बहुत खुश हुए। फिर वो सब इकट्ठे खेलने लगे। इतनी देर में मैथ्यू के दूसरे साथी भी वहाँ पर पहुँच गए। उन सब ने अली का बहुत शुक्रिया अदा किया और सब की बहुत अच्छी दोस्ती हो गई। इतनी देर में मैथ्यू के दूसरे दोस्त भी वहाँ पर आ गए और अली से उनकी भी दोस्ती होगी। फिर मैथ्यू अली को अपने साथ अपने घर ले गया, जहाँ पर नुमान मैथ्यू का इंतज़ार कर रहा था। नुमान मैथ्यू का बहुत पुराना दोस्त था और वो बहुत परेशान था कि मैथ्यू आज घर क्यों नहीं आया। नुमान मैथ्यू को देखकर बहुत ही खुश हुआ।